बेटा टुडे हम इंग्लिश में भी लुक एंड राइट करेंगे। ओके ये हमारा क्या है, हट। हट मीन्स होता है झोंपड़ी। ओके HUT हट। ओके ये हमारा जग। जग बेटा किचन में इस्तेमाल होता है और जो मग होता है वो बाथरूम में इस्तेमाल होता है। तो ये जग है, JUG जग। ओके ये हमारा सन है। सन आसमान में चमकता है ना, SUN सन। ओके ये हमारा टब है जो बाथरूम में इस्तेमाल होता है ना, पानी भरते हैं जिसमें, TUB टब। ओके फिर ये हमारी है डक। डक मीन्स बतख होती है, तो इसको कैसे लिखेंगे हम, DUCK डक। ओके ये हमारा कप, चाय पीते हैं ना जिसमें हम, वो वाला कप। तो इसकी स्पेलिंग क्या होगी, CUP कप। ओके ये हमारी झाड़ियां हैं, झाड़ी जैसे उग जाती है ना, जो मैंने कल समझाया था आपको, झाड़ी। तो इसकी स्पेलिंग क्या होगी, BUSH बुश। ओके ये हमारा बन। बन मीन्स बर्गर। बर्गर कई टाइप के होते हैं, राउंड में भी आते हैं, लॉन्ग में भी आते हैं, रेक्टेंगल में, सर्कल में भी आते हैं। तो ये शेप जो आपकी बुक में दी गई है वही शेप मैंने आपको ड्रॉ करके दिखाई है। ओके ये हमारा बन। बन मीन्स क्या होता है, बर्गर, BUN बन। ओके फिर ये हमारा क्यूब। क्यूब मैंने बताया था ना, जैसे आइस के छोटे छोटे टुकड़े कर देते हैं, बटर के छोटे छोटे टुकड़े कर देते हैं, उनको एक स्क्वायर पीस में करते हैं ना, उसको बोलते हैं क्यूब। छोटे छोटे क्यूब बना देते हैं ना। तो क्यूब की स्पेलिंग क्या होगी, CUBE क्यूब। ओके बेटा आप इसको अब लर्न करोगे, राइट भी करोगे। ओके और करने के बाद मैम के पास सेंड करोगे।